कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकॉन का बटन अवश्य दबा दें। नमस्कार दोस्तों, राजधानी लखनऊ से आज हम आपको स्वास्थ्य को लेकर के एक बहुत बड़ी खबर दिखाने जा रहे हैं। और हेल्थ का ये एक ऐसा पार्ट है जिसको हम रोज़ देखते हैं, रोज़ इसके साथ रहते हैं, लेकिन इसकी गंभीरता के बारे में हमको पता नहीं है। आज हम पहुँचे KGMU, जहाँ पर सूर्यकांत त्रिपाठी, डॉक्टर सूर्यकांत त्रिपाठी प्रोफेसर हैं। कई बार इनकी वीडियो हमने आपको दिखाई है। बहुत अच्छे से बातों को एक्सप्लेन करते हैं, मरीजों के साथ भी बिल्कुल दोस्ताना व्यवहार करते हैं। इनकी लिखी किताबें, इनके लिखे शोध दुनिया भर में फेमस हैं। और आज भी ये उतनी शालीनता से, सहजता से एक एक बीमारी के बारे में जागरूकता फैलाते हैं और आम जन तक जुड़ने की पूरी कोशिश करते हैं। आज इन्होंने खर्राटे को लेकर के एक ऐसी बात बताई जिसको जान करके आपको बहुत हैरानी होगी दोस्तों। और साफ तौर से इन्होंने हिंदुस्तान के जो 18 करोड़ लोग हैं जो कि इस बीमारी से पीड़ित हैं, और इस बीमारी का नाम है स्लीप एपनिया। स्लीप एपनिया वो कंडीशन है जो खर्राटे लेने के बाद आती है। इसमें कभी भी आपका जो श्वसन तंत्र है 10 सेकंड से ज़्यादा के लिए विलुप्त हो जाता है, खो जाता है, आपकी सांसें रुक जाती हैं, आपको पता भी नहीं चलता। बहुत सारी दुर्घटनाएं इस कारण से होती हैं और इस कारण से दुनिया भर के रोग भी हो रहे हैं। एक तरफ जहां आप ठीक से सो नहीं पाते हैं, उसके कारण बहुत सी बीमारियां आपको हो जाती हैं। वहीं खर्राटों से आगे चल के जो इसका बड़ा स्टेप है वो है स्लीप एपनिया। आज तक इसमें बात नहीं हुई है, लेकिन आज सूर्यकांत जी ने, डॉक्टर सूर्यकांत ने, प्रोफेसर सूर्यकांत ने आज स्पेशली इसके ऊपर इतना रोशनी डाली और इतनी बातें बताई कि हम खुद भौचक्के रह गए कि क्या ये चीज़ है। हालांकि खर्राटे के ऊपर खुद डॉक्टर सूर्यकांत किताब लिख चुके हैं, हिंदी संस्थान में ने ये किताब छापी है, हिंदी संस्थान में अवेलेबल है। तो आइए देखते हैं ये स्लीप एपनिया क्या है और क्यों। 30 वर्ष से ऊपर 40% लोग ऐसे हैं जिनको खर्राटे आते हैं। उनमें से 4% लोग ऐसे हैं जिनको ये बीमारी होती है जिस पे आज हम बात कर रहे हैं, उसका नाम है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। अगर कन्वर्ट करें तो ये आता है लगभग 18 करोड़। तो हमारे देश में लगभग 18 करोड़ लोग ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया नाम की बीमारी से पीड़ित हैं। स्लीप एपनिया होता क्या है? नाम जैसे लग रहा है, ऑब्स्ट्रक्टिव मतलब रुकावट वाला, स्लीप मतलब सोते समय, एपनिया का मतलब ए मीन्स नो और प्निया मीन्स होता है ब्रीथिंग। इसका मतलब है कि सांस बिल्कुल रुक जाए, उसको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया बोलते हैं। सांस बिल्कुल रुक जाए मतलब जैसे हम सांस लेते हैं तो हम नाक से सांस लेते हैं, नाक से सांस लेते हैं और फेफड़े तक पहुंचने के लिए बीच में गला है। गले के चारों तरफ जिनके फैट ज़्यादा होगा या नाक की हड्डी टेढ़ी होगी, अभी हम और कारण बताएंगे, या उनकी मसल्स जो है वो ढीली पड़ गई, उनकी टोन कम हो गई है, तो क्या होगा कि सोते समय हमारी जितनी मांसपेशियां वो सब रिलैक्स करती हैं, हमारी गले की मांसपेशियां भी रिलैक्स करती हैं। तो आपने देखा हो जिस दिन आपको जुकाम हो, छींके हो, नाक बंद हो, उस दिन हम लोग को भी थोड़े बहुत खर्राटे आ जाते हैं, आपने देखा होगा। लेकिन जो ज़्यादा या जिसकी थोड़ी जो है वो बहुत अंदर है, गर्दन बिल्कुल छोटी है, आपने कुछ देखा होगा जैसे गर्दन है ही नहीं लोगों की, आप देखिए उनकी गर्दन तो है ही नहीं। जिनका कॉलर साइज पुरुषों में 17 इंच से ज़्यादा है या महिलाओं में 16 इंच से ज़्यादा है, इसको कॉलर साइज, जैसे 17 नंबर को अगर हम कन्वर्ट करें तो 42 साइज आता है। जैसे शर्ट आप लोग लेते हैं तो यूजुअली 40 की लेते हैं, 38 की लेते हैं, 42 लेते हैं, ज़्यादातर लोगों का यही साइज होता है। लेकिन कई मोटे लोगों का आपने देखा होगा 42 से ज़्यादा साइज होता है। तो उनका क्या है, उनका फैट ज़्यादा है नेक में। तो क्या होता है कि सांस का मार्ग, ये रुकावट आ जाती है इसमें। थोड़ी रुकावट आती है तो खर्राटे आते हैं, ज़्यादा रुकावट आती है तो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो जाती है। जैसे हम साधारण पाइप में ब्लो करें, फूंकें तो कुछ नहीं होगा, लेकिन बांसुरी में फूंकें तो आप देखते हैं म्यूजिकल साउंड आती है। तो हमारा जो अपर एयरवे है वो बांसुरी की तरह, इट्स वर्किंग लाइक ए फ्लूट, बांसुरी की तरह व्यवहार करने लगता है, उसलिए आवाज़ आने लगती है, खर्राटे आने लगते हैं। और जब ये पूरी तरह से कोलैप्स कर जाता है तो उसको बोलते हैं एपनिया, मतलब एकदम सांस बंद। और 10 या 10 सेकंड के लिए जब सांस ये बंद हो जाती है तो इसको हम बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का एपिसोड। रास्ता बंद हो जाता है तो कैसा दिखता है मैं आपको दिखाता हूँ।
जैसे बताया 30 वर्ष से ऊपर 40% लोग ऐसे हैं जो खर्राटे लेते हैं, लेकिन उनमें से 4% ऐसे हैं जिनको ये बीमारी है। तो खर्राटे शुरुआत है। खर्राटे जैसे ही आपने लेना शुरू किया अपनी लाइफ में, तो समझ लीजिए आगे बीमारियां आने वाली हैं। ये उनकी बीमारी की घंटी है। सांस यहाँ से जाती है और यहाँ से सीधे चली जाती है, नाक के पिछवाड़े से होते हुए। अब स्नोरिंग में क्या होता है, ये देखिए, ये रास्ता मसल जो है नीचे आ गई, टंग पीछे आ गई, तो ये रास्ता सकरा हो गया। आपने पहले देखा ये रास्ता नॉर्मल था, और फिर ये देखिए रास्ता सकरा हो गया। और इसीलिए इसको कहा जाता है, 3 चित्र आप ये देखिए, इसमें सांस पूरी तरह जा रही है, इसमें ये रास्ता सकरा हो गया, इसमें रास्ता बिल्कुल सकरा हो गया। यही ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है, यही ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है। कमी रही, वो सब सेल्स डेड होने लगती है, कुछ बीमार होने लगती है। उदाहरण के तौर पे पैंक्रियाज में ऑक्सीजन की कमी हो गई तो बीटा सेल्स मरी, तो इंसुलिन कम हुआ तो डायबिटीज हो गई। खून की नसों की ऑक्सीजन सप्लाई कम हुई, ब्लड प्रेशर हो गया। हार्ट की ऑक्सीजन कम हुई तो हार्ट अटैक हो गया। ब्रेन की कम हुई, स्ट्रोक हो गया, फालिज मार गया। तो इसीलिए इससे डायबिटीज का खतरा ज़्यादा है, ब्लड प्रेशर का खतरा ज़्यादा है, स्ट्रोक यानी फालिज होने का खतरा ज़्यादा है, और डायबिटीज होने का खतरा ज़्यादा है। अब सबसे बड़ी समस्या क्या है कि जब रात भर आप सोते नहीं है या बीच बीच में उठते हैं, तो होता क्या है, खर्राटे आ रहे हैं। किसी वाइफ से जब हम पूछते हैं कि भाई इनको खर्राटे आते हैं, और क्या होता है कि साहब रात में खूब आवाज़ आती है, खर्राटे आती है, अचानक एकदम बंद हो जाती है। वो स्थिति होती है जब पूरी तरह से बंद हो चुकी होगी। तो बांसुरी में बिल्कुल पूरी तरह से रास्ता बंद हो जाए तो आवाज़ नहीं आएगी, तो उस समय एपनिया हो जाती है, पूरी कंप्लीट एपनिया, कंप्लीट सेसेशन ऑफ ब्रीथिंग। उस समय अराउजल, आदमी छटपटाता है ऑक्सीजन के लिए, तो ये कहते हैं फिर साहब पसीना आता है, इनको छटपटाते हैं, उठ जाते हैं, तो वो अराउजल कहते हैं। और जितने बार ये ऐसा जो गंभीर ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के मरीज हैं, वो रात में 100 बार तक उनको अराउजल हो सकता है, 100 बार तक। और 3 मिनट से ज़्यादा के लिए अगर ये सांस बंद हो जाए तो ब्रेन डेड हो जाता है, मृत्यु भी हो सकती है। अभी जो आप पूछे, तो आपने देखा, मैं उदाहरण नहीं दूंगा, यहाँ के बहुत नामी ग्रामी आदमी थे और सुबह उनकी मृत्यु हो गई। आप बाद में लोगों ने सुन, न्यूज़ आई कि वो फलाने साहब मर गए। मैं आपको बता दूं, उनको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया थी, अलग बात है, पता नहीं उनको इलाज कराया कि नहीं। सोते बीमारी थी, उनको सोते मौसम आई फिर खुल गई, रात पर यही चक्कर चलता रहा। सुबह उठे सिर दर्द, चिड़चिड़ापन, कंसंट्रेशन नहीं बनना, ब्लड प्रेशर न पाया तो ब्लड प्रेशर बढ़ गया। अब आप कार में बैठे कहीं जाने के लिए, जैसे ही ड्राइवर ने गाड़ी बढ़ाई आप सो गए। अब वो नींद का जो बैकलॉग है, वो दिन भर कोशिश होती है कि नींद किसी तरह पूरी की जाए। तो आपने देखा कई बार होते हैं मोटे ग्रामीण, नाम आपने सोफे में बिठाना, कहा अभी आइए हम अभी आते हैं, आप बैठिए जरा, लौट के आए तो खर्राटे मार के सो रहे। तो उनको, इसको हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं ईडीएस। ईडीएस क्या है, एक्सेसिव डे टाइम स्लीपीनेस, दिन भर ज़्यादा नींद आना। लोग ताज्जुब हो जाते, मानते हैं कि यार तुम रात में सोने को नहीं मिलता क्या, दिन भर बैठे सोते रहते हो। कई लोग दुकान में बैठे सोते रहते हैं, की जो मन है वो एकदम रहता ही नहीं है, लिमिटों खत्म हो जाती है। ये भी एक कारण है। क्यों? क्योंकि टेस्टिस में ऑक्सीजन कम सप्लाई कम हुई, स्पर्मेटोजेनेसिस कम हुई, हार्मोन कम निकले, और अभी भी इस पर रिसर्च चल रही है, और पता नहीं कौन कौन से अंगों पे क्या क्या, जहाँ की ऑक्सीजन कमी होगी वहाँ पे, इसलिए ये दर्द, ये फटीग, ये वो, कमजोरी, थकान, चिड़चिड़ापन, दिन भर, पूरी लाइफ खत्म हो जाती है। स्लीप स्टडी, अच्छा, स्लीप स्टडी है ना, मेमोरी लॉस प्रॉब्लम, स्ट्रोक, इंक्रीज ट्रैफिक एक्सीडेंट, ये सब बात मैंने बता दिया आपको। है? और ये जो मूवमेंट्स हैं, आपने देखा होगा कई लोग सोते हैं तो रात में आपने देखा होगा रेस्टलेस रहते हैं, वो लाते मारते रहते हैं। यार कैसे सोते यार तुम, रात भर लाते मारते रहे। उनको भी यही प्रॉब्लम, जिनको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया होगी वो दूसरे को न तो अपनी आवाज़ से सोने देंगे, खर्राटे से, और लाते मारेंगे सो लेंगे। इसको बोलते हैं हम लोग रेस्टलेस लेग सिंड्रोम। उपचार नहीं होता है, ऐसे 2 से 3% लोग ऐसे हैं जिनकी सडन डेथ हो जाती है, जिनमें से वो भी, जिनका नाम दिया मैंने बता दिया। कोई बहुत कम लोग हैं, लेकिन क्वालिटी ऑफ लाइफ सबकी खराब हो जाती है। 4 तरह के इलाज हैं। नंबर एक जो गोल्ड स्टैंडर्ड इलाज है, वो एक मशीन आती है, ऑटो सीपैप मशीन कहते हैं उसको, ऑटो सीपैप मशीन। ये मशीन क्या करती है, ये मशीन एक मास्क की तरह है, बड़ा मुखौटा की तरह है,
और ये पॉजिटिव प्रेशर अप्लाई करती है जिससे कि सांस की नली खुली रहे। बिल्कुल मैकेनिकल है, इसमें बहुत कोई रॉकेट साइंस नहीं है, केवल इसमें सेंसर लगा हुआ है जो ये देख रहा है कि कितने प्रेशर से सांस की नली खोली जा सकती है, उतना ये प्रेशर अपने आप फेंक देती है मशीन। इस मशीन ने दुनिया के जो इस बीमारी के लोग हैं उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर कर दी है। जैसे ही 3 महीने तक मशीन लगाते हैं, रात में मिनिमम 6 घंटा मशीन लगाना जरूरी है। अच्छा, और रात में लगा के ही सो जाएंगे, मास्क जैसे लगा के सो जाते हैं। अभी ये तो दवा कम हो जाएगी, आप 2 गोली ब्लड प्रेशर की खा रहे हैं तो एक ही जरूरत पड़ेगी, शुगर की 3 खा रहे हैं तो एक ही जरूरत पड़ेगी। तो वजन कम हो जाता है, डायबिटीज कंट्रोल हो जाती है, ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है, स्ट्रोक का खतरा कम हो जाता है। दिन में जो एक्सेसिव डे टाइम स्लीपीनेस है उसमें अलर्टनेस आ जाती है। आप 40,000 से लेकर और 1.5 लाख तक की मशीनें हैं, विभिन्न उसकी उपलब्ध है। ठीक है। सिर्फ है जो हम लोग गरीबों का इलाज कहते हैं, ये हमारे मेडिकल कॉलेज में हम लोग कर रहे हैं। हम लोग क्या कहते हैं, सोते समय ये जबड़ा जो है वो पीछे चला जाता है, जिससे कि ये सांस की नली को, आप देखिए सोते हैं आप ऐसे नहीं सोते समय ऐसे हो जाते हैं, तो सोते समय हमारा जबड़ा पीछे चला जाता है, और पीछे चला जाता है तो सांस का रास्ता सकरा हो जाता है। अब क्योंकि दिन में खराटे क्यों नहीं आते, दिन में हमारा जबड़ा बाहर इसलिए नहीं आते, रात को जैसे हम लेटे और जबड़ा अंदर गया, सांस का मार्ग और अवरुद्ध हुआ और कर। तो इस डेंटल में एक डिवाइस आती है जिसको हम कहते हैं मैंडिबुलर एडवांसमेंट डिवाइस। इन लोगों की थोड़ी छोटी है, आपने देखा होगा, और अंदर की तरफ है, इसको बोलते हैं माइक्रोग्रेथिया रेट्रोग्रेथिया। तो जिन लोगों की उनको ये विशेष फायदा मिलता है, तो हम लोग देखते हैं कि ये आदमी को मशीन ज़्यादा फायदा करेगी, इसको डिवाइस से ही काम चल जाएगा। डिवाइस जो है वो 1,000-1,500 रुपये में मिल जाती है प्रोस्टोडोंटिक डिपार्टमेंट में। इस डिवाइस को बनाने में सबसे पहले डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी यहाँ हुआ करते थे, तो वो अमेरिका में ट्रेनिंग लेके आए, तो उनके साथ हम लोगों ने शोध किया, और इस डिवाइस के ऊपर हमारा यूएस पेटेंट भी है, हमारा और अरविंद त्रिपाठी साहब का यूएस पेटेंट भी है। सर्जन जो है वो कुछ सर्जरी करते हैं, जैसे तालू बहुत छोटा है तो उसको काट के थोड़ा हटा दिया, टंग बहुत मोटी है तो उसको कम कर दिया, तो वो डिफरेंट 3-4 तरह की सर्जरी